नमस्कार दोस्तों, क्या आप या आपके परिवार में कोई लगातार चलती खांसी के कारण परेशान है या खांसी के कारण रात की नींद खराब हो गई है? तो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको आयुर्वेद का एक असरदार काढ़ा बनाने का फॉर्मूला यहाँ पे देने वाला हूँ, जो कि आपको ना कि खांसी रुकाएगा बल्कि इम्यूनिटी रेस्पिरेटरी की इम्यूनिटी बढ़ा के उसको मजबूत करके जो वायरल इन्फेक्शन द्वारा या बैक्टीरियल इन्फेक्शन द्वारा जो खांसी आती है उसके लिए आपको बहुत अच्छी तरह से राहत दिलाएगा। ये जो काढ़ा है आसानी से हम अपने घर में बना सकते हैं और इस काढ़े में जो सामग्री लगने वाली है वो हमारे किचन में या घर में इजीली अवेलेबल होने वाली है। तो चलते हैं काढ़ा कैसे बनाएंगे, इसकी कौन कौन सी सामग्री है, किस तरह से हम इसकी विधि मैं आपको बताऊंगा। उसके पहले हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें, क्योंकि आयुर्वेद हम हमारे चैनल में आयुर्वेद का शास्त्रोक्त पद्धति से ज्ञान देने की पूरी कोशिश करते हैं, जो कि संहिताओं के ऊपर आधारित रहता है। तो जानते हैं सबसे पहले इस काढ़े में क्या क्या सामग्री है, उसके क्या क्या फायदे हैं। तो सबसे पहले सामग्री में आते हैं सब अपने तुलसी, उसके बाद आता है अदरक, उसके बाद आता है लौंग, उसके बाद आता है काली मिर्च, उसको मरीच बोलते हैं आयुर्वेद में, उसके बाद आता है दालचीनी, उसके बाद आता है शहद और अपना पानी और वाटर। तो सबसे पहले तुलसी, तुलसी आयुर्वेद में उसको जीवन दायिनी कहा गया है और ये सबसे अच्छा एंटीवायरल या और एंटीबैक्टीरियल काम करता है। वो जो गले की सूजन है उसको कम करके कफ को पतला करके खांसी में राहत दिलाता है। उसके बाद आता है अदरक, तो अदरक का हाफ इंच का टुकड़ा हम लेंगे, उसको कद्दूकस करेंगे, उसको छोटा करेंगे और अदरक ये नेचुरली एंटी इंफ्लेमेटरी काम करता है, सूजन भी कम करता है और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को पूरा जो स्रोतस का अवरोध रहता है, जो ब्लॉकेज वहां पे होता है कफ के कारण, तो अच्छी तरह से ओपन करने का ये काम करता है। उसके बाद आता है काली मिर्च, 2 से 3 दाने काली मिर्च के लेने हैं। ये कफ को पतला करके उसको जल्दी से जल्दी बलगम के स्वरूप में बाहर निकालने का ये काम करता है। उसके बाद आता है लवंग, वो लवंग ये सबसे अच्छा एंटीसेप्टिक है, ये भी जो गले में खराश होती है उसको कम करने का ये काम करता है। आयुर्वेद में लवंगा देवटी ये भी एक इसमें असरदार एक कल्प है, उसका मेन कंटेंट लवंग उसमें रहता है। दालचीनी, दालचीनी का आधा इंच का टुकड़ा लेना है, ये सबसे अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर आयुर्वेद में बताया गया है। तो ये सामग्री हमने देखी। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है शहद और वाटर। अब ये जो सामग्री है इजिली अवेलेबल है, अब उसको कैसा बनाया जाएगा इसकी तरफ अपन बात करते हैं। तो काढ़ा किस तरह से बनाएंगे वो मैं आपको बताऊंगा। काढ़ा बनाने की विधि इस प्रकार से है। इसमें 4 कप पानी लेना है, उसमें सबसे पहले 5 से 10 पत्ते तुलसी के डालने हैं, उसके बाद जो काली मिर्च उसके 2 से 3, उसके बाद अदरक जो आधे इंच कद्दूकस किया हुआ उसको डालना है, उसके बाद लौंग 2 से 3 लौंग उसमें डालनी है और दालचीनी का आधा इंच का टुकड़ा उसमें डालना है और एक पैन में 4 कप पानी डाल के उसको धीमी आंच पे हम जब तक ऐसे उबालेंगे जब तक वो 2 कप रह जाए। तो 2 कप रहने के बाद हम छान के उसे पी सकते हैं। ये पहली विधि हुई। और यदि इसको आप और भी असरदार यदि बनाना है या ज्यादा दिन की खांसी है और जल्दी से आपको राहत चाहिए तो इसी काढ़े को हम ज्यादा असरदार बनाने के लिए हम 4 कप से जब तक 1 कप और रहता है तब तक उसको उबालेंगे और 1 कप रहने के बाद उसको छान लेंगे और ये छानने के बाद ये काढ़ा हम शहद के साथ हम ले सकते हैं। तो इसमें ध्यान ये रखना है कि यदि ज्यादा गर्म काढ़ा है और उसमें शहद नहीं मिक्स करना है, उसको थोड़ा गुनगुना होने के बाद ही शहद के साथ देना है। यदि हम ज्यादा गर्म पानी या ज्यादा गर्म काढ़े के साथ शहद को लेते हैं तो उसका दुष्परिणाम हमारे हेल्थ के ऊपर हो सकता है। इसलिए ये इसमें ये बात जरूर ध्यान में रखना चाहिए कि काढ़ा गुनगुना होने के बाद ही शहद उसमें डालकर हम पी सकते हैं। तो ये हुई पूरी काढ़ा बनाने की विधि। हम इजीली इसको बना सकते हैं और जो लगातार चलती खांसी है या ड्राई कफ है, वायरल इंफेक्शन के द्वारा आया हुआ कफ है, जो ऋतु संधि में आया हुआ कफ है, उसको हम इससे जल्दी राहत मिल सकती है और उसका जो रिकरेंस है उसको हम टाल सकते हैं। तो आप इस काढ़े को इजीली बना सकते हैं घर में, तो आप इसे जरूर ट्राई कीजिए और ट्राई करने के बाद आपका अनुभव कैसा रहा, आपको फायदा हुआ या नहीं हुआ, जो भी है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर डालें। और इसी तरह के और भी आयुर्वेद के बारे में जानने के लिए आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं, हम
उसके ऊपर जरूर वीडियो बनाएंगे। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो धन्यवाद दोस्तों, चलिए हंसते रहिए, स्वस्थ रहिए, आयुर्वेद को अपनाएं। धन्यवाद।